सब बोलते हैं गोवा मीन्स पार्टी एंड बीचेस, बट हैव यू एवर ट्राइड फ्लोटिंग इन पीस एंड प्रिटेंडिंग यू नो हाउ टू कयाक? जबकि हमें घंटा कुछ नहीं आता है, थोड़ा लेफ्ट जाओ थोड़ा राइट जाओ, करते करते मैं पागल हूँ। फिर जब फाइनली बैलेंस मिल गया ना, तो बस फिर क्या, हवा का साउंड, पानी का फील और एकदम पीसफुल वाइब। गोवा सिर्फ पार्टीज के लिए नहीं, कभी कभी पीस के लिए भी ट्राई करो। ये स्पॉट सीरियसली एक हिडन जेम है। नो क्राउड, नो नॉइज, सिर्फ वाइब्स और शांति। थोड़ा बैलेंस, थोड़ा कॉन्फिडेंस और फुल फिल्मी वाइब्स। So next time you come to Goa, skip one party and try this, and contact 99232 59541 for booking.